दोस्तों आज टाइपिंग लेसन का हम लेसन 1 का एक्सरसाइज 2 लेके आए हैं आपके लिए। तो देखिए आज लेसन 2 में आपको क्या करना है। आज मैं आपको टाइप करके दे रहा हूँ कुछ वर्ड्स, आपको उसी को बार बार प्रैक्टिस करनी है। आज के वीडियो में देखिए लेसन में ये है, आपको AH लिखना है, AH शॉर्ट में, उसके बाद फिर स्पेस देंगे, उसके बाद फिर HAD स्पेस LAG स्पेस SLAG स्पेस। तो दोस्तों बस ये 4 वर्ड्स हैं, इसी को आपको बार बार प्रैक्टिस करनी है। AH HAD हैड, SLAG स्लैग और HAG हैग। तो इन्हीं वर्ड्स को आपको बार बार प्रैक्टिस करनी है। तो दोस्तों मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट एक्सरसाइज में, तब तक आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए।